तेरे गिफ्ट बार-बार मुझे गिफ्ट दिया, ऐसा हो नहीं सकता। छू। सोच के चाबी से पता नहीं लग रहा क्या है। BMW Z4 की चाबी लेके आया। चाबी लेके आए, चाबी अकेली चाबी नहीं लाए। ले भाई, ये टार्जन कार किसकी मान के लिए नई गाड़ी है। नई गाड़ी सुनो। हाँ, मैं सुनाओ। पापा को इतने अच्छे से जानता हूँ। हाँ। पापा ने लगा रखे हैं तेरे लिए। कितने दिन के लिए मांगे? प्यार है, सरप्राइज करने वाला तो बाप से नहीं जाएगी गाड़ी, नहीं जाएगी, याद रखना। टू सीटर कहता था, टू सीटर आ गई, अब टू सीटर। ओह अच्छा, ऊपर से खुलती भी है। आ गया तो